हेलो गाइस, मेरा नाम है कैप्टन और आप लोग देख रहे हो मिस्टर गेमिंग यूट्यूब चैनल। आज हम आपको दिखाने वाले हैं कि कैसे वॉल्केनो को हराना होता है। अंडरवर्ल्ड मैंने पहले ही खोला है। यहाँ पर वॉल्केनो, यहाँ पर उसके साथ मैं फाइट कर रहा हूँ। मुझे नहीं चाहिए, मैं ऐसे ही जीत जाऊँगा, मुझे लगता है ये। तो फाइट शुरू करते हैं। ये है हमारा वॉल्केनो। इसे हम ऐसे करके डैमेज देते हैं। यहाँ पर जो मैजिक है ना, इस मैजिक को आखिर तक बचा के रखना, ये आपका बहुत ही काम के आएगा। बस इसका एक सील टूट गया है। बस टाइम अप हो गया, लेकिन मैंने इसका 2 सील तोड़ दिया। देखो इसका डैमेज, ये कितना डैमेज है। मुझे थर्ड नंबर पर क्यों रखा है? मैंने कितना सारा डैमेज दिया, फिर भी ये लोग मुझे थर्ड नंबर पर रख रहे हैं। मुझे फर्स्ट नंबर पर जाना है। चलो फाइट करते हैं, मुझे नहीं चाहिए। भाई लग गया है क्रेडिट। ये और एक मैजिक देना चाहते थे, लेकिन मेरे रहते ये कैसे मैजिक देगा। टाइम अप हो गया। देखा, 228 डैमेज है, फिर भी मुझे सेकंड पर रखा है, मतलब थर्ड पर रखा है। वॉल्केनो आहिस्ता आहिस्ता मर रहा है। ये खत्म हो जाएगा। पहले पहले राउंड पर आता था, मतलब पहले प्लेस पर आता था तो बहुत अच्छा होता भाई। लेकिन खेलते हैं। भाई ये क्या था भाई? भाई ये तो बहुत ही खतरनाक है। मैं तो थोड़ा भी डैमेज नहीं दे पाया। और फिनिशिंग आ गया। फिनिशिंग कर देते इसका, फिनिशिंग कर देते। ये खत्म। मेरा इतना अच्छा मैजिक इसने खराब कर दिया। इसको तो मैं नहीं छोड़ूंगा। हेडशॉट के बाद हेडशॉट पड़ेगा। तुमने क्या सोचा? तुमने क्या सोचा?
मिस्टर गेमिंग के लोग इतने अच्छे हैं। वाह, मुझे ये बैज मिला है। बस भल करना ख़त्म। तो गाइस फिर से मिलते हैं एक नए वीडियो पर। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। और हम आपको यहाँ पर शैडो फाइट के ट्रिक्स और फाइट देते रहेंगे। तो आज के लिए